नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे अल्काफ सिरप के बारे में। इसमें कौन कौन से केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट हैं, इसका यूज क्या है और इसके साइड इफेक्ट क्या है, ये कितने एमआरपी इसकी क्या है, हम आपको सब कुछ बताएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो वीडियो को चलिए स्टार्ट करते हैं। जी दोस्तों, तो ये जो है वो है अल्काफ सिरप। और अगर हम बात करें इसकी कंपनी की, तो ये जो है वो अल्केम का है। आप देख सकते हैं, ये अल्केम लेबोरेटरीज लिमिटेड का ब्रांड है, जो कि अल्काफ के नाम से आपको मिल जाएगा। ये 60 ml का सिरप है, आपको 100 ml में भी मिल जाएगा। और अगर हम बात करें इसकी एमआरपी की, तो जो इसकी एमआरपी है वो है 45 रुपीज। जी हाँ दोस्तों, आपको ये 45 रुपए में मार्केट में मिल जाएगा। किसी भी मेडिकल स्टोर पे या फार्मेसी पे ये पूरी तरीके से अवेलेबल है। अब हम बात करते हैं इसमें केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट की। जो इसमें केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है वो है ब्रोमैक्जिन हाइड्रोक्लोराइड, टर्ब्यूटालिन सल्फेट, गुआइफेंसिन एंड मेंथोल। जी दोस्तों, तो अब हम बात करते हैं इसमें क्वांटिटी की। तो इसमें जो ब्रोमैक्जिन है वो है 2 mg, और टर्ब्यूटालिन सल्फेट जो है वो 1.25 mg, और गुआइफेंसिन है वो है 50 mg, और इसमें मेंथोल को भी इंक्लूड किया गया है जो कि 0.5 mg। अगर हम बात करें इसकी फार्मुलेशन की, तो इसका जो फार्मुलेशन है वो इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग किया गया है। अब हम बात करते हैं एक एक साल्ट के बारे में। तो इसमें जो पहला साल्ट है वो है ब्रोमैक्जिन। ब्रोमैक्जिन एक्चुअली क्या है, ब्रोमैक्जिन एक म्यूकोलाइट की तरह वर्क करता है, यानी कि जो म्यूकस का फॉर्मेशन हो रहा है तो उसको तोड़ने में हेल्प करता है। यानी कि क्या, जब हमारे एयरवे में जब एयर पाइप में म्यूकस बनता है तो उस म्यूकस को तोड़ने में जो ब्रोमैक्जिन है वो हेल्प करता है। अब हम बात करते हैं सेकेंड साल्ट की, वो है टर्ब्यूटालिन। जी हाँ दोस्तों, जो टर्ब्यूटालिन है वो है बीटा 2 एडर्जिक एगोनिस्ट है, यानी कि जो एडर्जिक एक्टिविटी है उसको बढ़ा देता है टर्ब्यूटालिन। और टर्ब्यूटालिन का जो यूज है मोस्टली जो अस्थमेटिक सिम्टम्स होते हैं उनमें उनको मिनिमाइज करने के लिए यूज किया जाता है। यानी कि टर्ब्यूटालिन इज ए एंटी एस्थमेटिक मेडिसिन की तरह यूज किया जाता है। इनको मीन्स हम इस सिरप को अस्थमा में भी यूज कर सकते हैं, या जिन लोगों को बलगम की प्रॉब्लम है तो उसमें भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि जो ब्रोमैक्जिन है वो बलगम को जो है उसके स्पुटम को है या म्यूकस को है उसको तोड़ने में हेल्प करता है। अब हम बात करते हैं थर्ड साल्ट की। इसमें जो थर्ड साल्ट है वो है गुआइफेंसिन। गुआइफेंसिन दोस्तों क्या है, तो जो गुआइफेंसिन है वो एक तरीके का, क्या कहें हम, जो हमारा म्यूकस बन रहा है उस म्यूकस फॉर्मेशन को डिक्रीज करता है। यानी कि ये म्यूकस को बनने से रोकता है। यानी कि जो एयरवे है उसमें जो स्पुटम बन रहा है तो वो म्यूकस है जो उसको बनने से ये गुआइफेंसिन है वो रोकता है। यानी कि जब ये उसको बनने से रोका गया तो क्या होगा, जो एयर पाइप है, जो एयरवे है वो पूरी तरीके से साफ रहेगा, जिससे क्या होगी, जो खांसी की प्रॉब्लम है वो नहीं होगी, कफिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी। यानी कि ये कफ बनने को डिक्रीज करता है। अब इसमें लास्ट जो साल्ट है वो है मेंथोल। मेंथोल मोस्टली क्या होता है, ये पिपरमेंट्स का ऑयल होता है, यानी कि ये बहुत ही ठंडा होता है। तो ये क्या करता है, हमारा जो एयरवे है तो उसमें क्या करता है, ये कूलिंग इफेक्ट शो करता है। और दूसरा जो है, अगर हल्का सा पेन हो रहा है हमारे एयरवे में, एयर पाइप में, तो उसको भी मेंथोल जो है वो मिनिमाइज करने में हेल्प करता है। अगर एयरवे में खुजली मीन्स इरिटेशन होता है, देखा सहलाहट सी होती है गले में, तो मेंथोल भी उस खुजली या उस सहलाहट को या उस इरिटेशन को मिनिमाइज करने में हेल्प करता है। दोस्तों, ये जो अल्काफ सिरप है वो ऑरेंज फ्लेवर में है, बहुत ही प्यारा लग रहा है, आप देख सकते हैं। तो मैंने आपको एक एक साल्ट के बारे में बताया। तो दोस्तों, आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक से। तब तक बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए इंडियन फार्मा टेक।